हेलो एवरीवन, मरहबा इंजीनियरिंग वर्क्स। हम आपके सोलर पैनल को बाहिफाजत और मजबूती से लगाते हैं। वी आर वेल्डर एंड सोलर स्ट्रक्चर स्पेशलिस्ट इन कराची। नंबर 1, L2 strand type. Number 2, angle and putty. Number 3, elevated eye girder, pipe and pole. ये सारा मटेरियल हम अपना इस्तेमाल करते हैं। मज़ीद मालूमात के लिए इस नंबर पर रब्ता करें। 0300336877